जगह किंगा बना से इन लोग दिखाई दी जो ग्राउंड खान और तो खान किंगा बना से ले जो ना ये जो जगह तो मान मुझे ना सही हेलो गाइस ये तो मैं एक टाइम में दे पैसा मजा से मानो के सामान एक टाइम दिवाले ना नले तो हम ना ने जगह लोकेशन को जैसे नहीं दिखाई दिवाले ला इधर वाले तो लेरे इधर गैरेज तो हाईएस्ट होगा दे वो देखिए ज़रा गैरेज तो किमान है आप यहाँ भी काउंट कुछ है सभी दे किमान जाजे वो लास्ट तक जाजे वो पूरा दिखाओ लेना बार वो तो पूरे किडी ट्रेल तो देखिए जना तो ये साइड वाला किडी ट्रेल तो ये है तो हमारे कुछ इनके रुके ऐसे जहाँ से नले ना नले नहीं बोया जमदे अपने यहाँ एक बार देखा लोकेशन दिखाई दिए है चलो ठीक है रास्ता दे लॉक पाओ visit us again na itu asa get oh itu cuan anu lebih man government of Nagaland Department of Tourism harai jase ye pen tu ko wala itu jagah भी man peaceful ase de सही मुझे ना बस एक तो दंगो गया है वाव व्यू तो सही ना कौन सी ना यार कैमरा तो मन बाल भी नहीं मुझे तो कैमरा मन भी अब बना से उपाय नहीं ये दी उठियो चलो ले और तो हम किंगा बना से ले जो ना ये जो जगह तो मन मुझे ना सही ऊपर तक बना है और तो ग्राउंड ये रास्ता पूरा बना है itu भी ऐसे ये पूरा बना है itu ya dia ambil shop tourism lah na tu bosti दिखिए से itu tapi दिखाई दे रहे जगह तो मान मजा दे itu एक तास है कैमरा भाल लगे दिखाई दे वाले मन जैसे itu भी हन मान मजा से नले उपाय नहीं कैमरा भाल नहीं कि कोरोना भाल थकले तो एक बार भाल बार दिखाई दे वाले मन जैसे बोले कैमरा बाल भी नहीं चलो गाइस मैं तो और साथ एक जन आइबो कुछ इधर इधर वाला टाइगर रुकी ले लो और मेरा वीडियो तो इधर इन कर ले लो और उधर अपने सपोर्ट करना ना चलो वीडियो बना भी मन प्रोफेशनल काम भी नो एडिटिंग होले नहीं खुशी खुशी एडिटिंग होना जहाँ से आस्ते आस्ते इम्प्रूविंग होगा उधर की बाल ना था कि उन्होंने इसे उले भी नहीं बिया ना बाबी और इन्हें कीप ऑन सपोर्ट और नेक्स्ट वीडियो दे लॉक पावो मैं कुछ ही जाओ तो एक ता अलग जगह जाओ इन्हें प्लानिंग करो से अपने यहाँ के दिखाई दियो टिल देन चलो लॉक करो